तो बर्ड्स रूम में हमारे पास एग्जीबिशन कोकाटेल्स के साथ साथ कुछ पेयर्स एग्जीबिशन बज्जीज के भी हैं। अभी कुछ ही वीक्स पहले इन सब की पेयरिंग करने के बाद मैंने इन्हें बॉक्सेस भी लगाए थे, लेकिन अभी तक इनमें से सिर्फ एक ही पेयर बॉक्स तक जाने में कामयाब हुआ है। इसीलिए बॉक्सेस को हटाने के बाद मैंने सोचा है कि क्यों ना इनको मटकियां दी जाए। तो नॉर्मल वाले बज्जीज की कॉलोनी में से मैं एक बड़ी वाली मटकी ले आता हूँ। अभी के लिए सिर्फ एक पेयर को ही मैं मटकी लगाने वाला हूँ। अगर तो ये लोग मटकी के अंदर जाने में कामयाब हो जाते हैं तो बाकी पेयर्स को भी मैं मटकी लगा दूंगा। इसी जगह ये बॉक्स वाला पेयर तो ब्रीडिंग के बहुत ही ज्यादा करीब आ चुका है। तो इनकी मजीद अपडेट्स के लिए अकाउंट को फॉलो लाजमी कर।